dear students, in the new video of exercise 7.2. In 7.2, in the first question, there are some important fill in the blanks. Okay, first of all, we will solve these 5 fill in the blanks given in the question number 1. After that, we will solve some word problems from question number 2 to question number 7. Okay, and question number 8 is HOTS, which is not included in our syllabus. So 2, 3, 4, 5, 6, 7 are the word problems, and question number 1 is the fill in the blanks on in given in this exercise. So okay, we are going to solve these, and after that we are going to complete our chapter number 7, which is volume. So let's start, my dear students. What is the first number question? The first number question is, the volume of the cuboid is given by. A cuboid is there. What is the volume of the cuboid? We all know that volume of the cuboid is length multiplied by breadth multiplied by height. We all know that. Okay, the volume of a cuboid is given by length into breadth into height. It's very easy. So the volume is measured in terms of dash units. We all know that. The volume is measured in terms of cubic units. Okay, we have written cubic meter, cubic centimeter in the first exercise. Okay, now the amount of space occupied by a solid is given by its volume. This is the definition of volume. कोई भी सॉलिड फिगर है, जैसे क्यूब है, क्यूबॉइड है, उसके अंदर जो जगह होता है, जो स्पेस होता है, उसको हम वॉल्यूम बोलते हैं, माय डियर स्टूडेंट्स. द वॉल्यूम ऑफ अ क्यूब इज गिवन बाय, इफ वी हैव टू मेजर द वॉल्यूम ऑफ क्यूब, व्हाट वी कैन डू, द वॉल्यूम ऑफ अ क्यूब इज गिवन बाय साइड मल्टीप्लाई बाय साइड मल्टीप्लाई बाय साइड. ओके, नाउ द फिफ्थ एंड द लास्ट फिल इन द ब्लैंक्स इज an empty matchbox and another matchbox which is full of matchstick, and these both matchbox have same shape and size. Two matchboxes are there, both have same shape and size, but one is empty and second is full of matchsticks. So what will be their volume? Their volume will be same, have same volume. Unke andar ki jagah to bilkul same hi hogi na. Ab baad ki baat hai ki wo jagah bhari hui hai ki khali hai, lekin jagah to hai na. और जगह उतना ही होगा. द अमाउंट ऑफ स्पेस इन बोथ मैचस्टिक्स विच हैव सेम शेप एंड साइज विल बी सेम, द वॉल्यूम विल बी सेम. ओके, सो दीज 5 फिल इन द ब्लैंक्स हैव ओवर. नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट अवर क्वेश्चन नंबर 2. ओके, सो लेट्स स्टार्ट माय डियर स्टूडेंट्स. So we are going to start question number 2, my dear students. Here the question is, a laborer digs a pit of, pit means gadda. Laborer digs मतलब एक मजदूर एक गड्ढा खोदा है, एक गड्ढे को उसने बनाया है, और वो गड्ढा जितना बड़ा उसने बनाया है, उस गड्ढे का जो लेंथ है वो 5.5 मीटर, उस पिट का जो ब्रेथ है, जो चौड़ाई है, वो 2 मीटर का है, और जो डीप है, डीप मतलब जो हाइट होगा उस गड्ढे का बेटा, वो होगा 1.5 मीटर. तो यहां लेंथ ब्रेथ और हाइट मिल गया, मतलब गड्ढा किस शेप का है, क्यूबॉइड के शेप का गड्ढा है. द पिट इज ऑफ द शेप ऑफ क्यूबॉइड. अब वो जितना गड्ढा होगा बेटा, उस जगह का जितना मिट्टी है वो तो निकल गया होगा, आपको यही निकालना है कि कितना मिट्टी निकला. तो वो मिट्टी बेटा वो क्यूबॉइड के वॉल्यूम के बराबर ही होगा, जितना बड़ा वो गड्ढा उतना ही मिट्टी वहां से निकला होगा. तो आप इस जो ये जो पिट है जो क्यूबॉइड शेप का है, इसका आप एक बार वॉल्यूम निकाल लो, तो वही आपका आंसर होगा इस क्वेश्चन में. तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो जो दिया हुआ, पहले वो लिख देते हैं कि लेंथ ऑफ पिट इज इक्वल टू 5.5 मीटर. ओके, ब्रेथ ऑफ पिट is equal to 2 meter and deep means its height. The height of pit is equal to 1.5 meter. We have to find volume of pit and it will be our answer here, which will be length into breadth into height. 5.5 multiplied 2 multiplied 1.5. 5.5 into 2, my dear students, it will be 11 into 1.5, and here it will be 16.5
okay, it will be 16.5 cubic meter, my dear students, cubic meter. This will be our answer. This is the amount of earth dug out. The amount of earth dug out from it. This is the amount of earth, my dear students. Okay. This is how we are solving our question number 2. My dear students, here is a different question in this exercise, which is how many cubic millimeters are there in 1 cubic centimeter? In 1 cubic centimeter, how many cubic millimeters are there? As we all know that, we know that 1 centimeter is equal to 10 millimeter. If we will talk about length, okay, 1 centimeter is equal to 10 millimeter. Now, 1 square centimeter is equal to 10 multiplied by 10 square millimeter. This is about area. Okay, my dear student. अगर 1 centimeter 10 millimeter के बराबर है, वही अगर square centimeter हो जाता बेटा, तो आपको क्या करना पड़ता है कि ये 10 को दो बार मल्टीप्लाई करना पड़ता है, और वहीं पर अगर बेटा क्यूबिक सेंटीमीटर हो जाए तो वहीं आपको 10 को तीन बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो जाकर के आपको स्क्वायर मिलीमीटर मिलेगा. ओके, ये वॉल्यूम का केस है, वॉल्यूम के केस में ऐसा होगा. तो जस्ट यू हैव टू जस्ट मल्टीप्लाई 10 थ्री टाइम्स टू गेट क्यूबिक सेंटीमीटर इन क्यूबिक मिलीमीटर. तो इट विल बी 1000 क्यूबिक मिलीमीटर. माय डियर स्टूडेंट्स, नाउ दिस इज द फोर्थ नंबर क्वेश्चन ऑफ योर एक्सरसाइज. हियर वी हैव टू फाइंड द नंबर ऑफ आइस क्यूब्स दैट कैन बी केप्ट इन अ बॉक्स हुज डायमेंशंस आर दिस. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आइस क्यूब्स विल बी इन द शेप ऑफ क्यूब. सो साइड ऑफ आइस क्यूब इज इक्वल टू 2 सेंटीमीटर एंड वॉल्यूम ऑफ 1 आइस क्यूब. Volume of one ice cube is equal to will be 7s into s into s, means 2 into 2 into 2, which will be 8 cubic centimeter. This is the volume of one ice cube. एक बर्फ के क्यूब का ये वॉल्यूम है, क्योंकि उस बर्फ के क्यूब का जो लेंथ है वो 2 सेंटीमीटर दिया हुआ है. अगर आपको मैं बता दूं कि वो इस तरीके से दिखता होगा वो, और उसके जो है वो 2 सेंटीमीटर के ही सारे हैं, इसलिए इसका वॉल्यूम हमने एक का निकाला है. अब हम पूरे बॉक्स का वॉल्यूम निकालेंगे, और जब हम बॉक्स के वॉल्यूम से एक क्यूब का वॉल्यूम को डिवाइड करेंगे ना बेटा, तो हमको नंबर ऑफ क्यूब्स मिलते हैं. जब भी नंबर किसी चीज का नंबर पूछे ना, तो बड़ा वाला से छोटा वाला को डिवाइड करना पड़ता है, तो ही जाकर के हमको किसी भी चीज का नंबर मिलता है. तो ये क्वेश्चन नंबर वाला है, नंबर ऑफ क्यूब्स निकालना है. तो जो बड़ा बॉक्स है उसका वॉल्यूम, एक क्यूब है छोटा सा उसका वॉल्यूम, दोनों वॉल्यूम को आपस में डिवाइड करेंगे ना. तो पहले मैंने एक क्यूब का वॉल्यूम तो निकाल लिया, अब मेरा काम है बॉक्स का वॉल्यूम को निकालना. तो सबसे पहले हम यहां पर लिखेंगे भाई लेंथ ऑफ बॉक्स, बेटा वो दिया हुआ 14 सेंटीमीटर. फिर हम लिखेंगे ब्रेथ ऑफ बॉक्स, वो दिया हुआ है 10 सेंटीमीटर. फिर हम लिखेंगे हाइट ऑफ बॉक्स, बेटा जो दिया हुआ है 8 सेंटीमीटर. ये तीनों चीज हमें दी हुई है. ओके, अब ये तीनों चीज जो हमें दी हुई है, तो हम लिख देंगे वॉल्यूम ऑफ बॉक्स इज इक्वल टू लेंथ इंटू ब्रेथ इंटू हाइट, मतलब
14 into 10 into 8 मतलब 140 into 8, पहले ये दोनों को मल्टीप्लाई किया, बाद में इसके आंसर को जो 140 है उसको 8 से मल्टीप्लाई करेंगे. ओके, व्हाट विल बी 14 मल्टीप्लाई बाय 8? 112 आई थिंक. 1120 क्यूबिक सेंटीमीटर, ये आ गया बेटा. 1120 क्यूबिक सेंटीमीटर इज द वॉल्यूम ऑफ द बॉक्स. नाउ नंबर ऑफ क्यूब्स, नंबर ऑफ क्यूब्स जो हमको निकालना है, मैंने क्या बोला नंबर ऑफ क्यूब्स कैसे निकलेंगे कि वॉल्यूम ऑफ बॉक्स डिवाइड बाय वॉल्यूम ऑफ वन क्यूब. वन क्यूब का वॉल्यूम से बॉक्स का वॉल्यूम डिवाइड करेंगे तो 1120 माइनस 8 डिवाइड बाय 8. ये जब हम डिवाइड करेंगे ना बेटा तो हमको मेरा आंसर मिलेगा. तो लेट्स डिवाइड ये, ये वी विल डिवाइड 1120 डिवाइड बाय 8. सो 8 वन्स आर 8 माइनस 3 विल बी हियर 2, 8 फोर्स आर 32, दिस जीरो विल गो हियर. तो आफ्टर डिविजन वी हैव वी द आंसर इज 140. तो 140 क्यूब्स इज द आंसर इन दैट बॉक्स. 140 क्यूब्स विल कंटेन. दिस इज द क्वेश्चन नंबर 4 ऑफ एक्सरसाइज 7.2. सो माय डियर स्टूडेंट्स, दिस इज द क्वेश्चन नंबर 5 ऑफ योर एक्सरसाइज 7.2. हियर अ कंपैरिजन वी हैव टू मेड दैट whose volume is greater, a cube with edge length 6 cm or a cuboid with these dimensions length, breadth and height. So first of all we will write here side of a cube, side of a cube which is given as 6 cm, and we will write the volume of cube. Volume of cube will be s into s into s will be 6 into 6 into 6, this will be 36 into 6, at last this will be 216 cubic centimeter. This is the volume of cube. Now we are going to, what is length here? Length of cuboid is 10 centimeter, breadth of cuboid is 7 centimeter and height is 2.5 centimeter. Volume of cuboid. Volume of cuboid, you all know that it's length into breadth into height. Okay, what is length here? It's 10 into 7 into 2.5. Okay, 10 into 7 it will be 70 into it is 2.5. Okay, it is 175 cubic centimeter. Which is greater here? We all know that volume of cube is greater than the volume of cuboid. यहां पर देख रहा स्टूडेंट्स कि वॉल्यूम ऑफ क्यूब जो है वो बड़ा है वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड से, बिकॉज वॉल्यूम ऑफ क्यूब है मेरा 216 क्यूबिक सेंटीमीटर और वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड है मेरा 175 क्यूबिक सेंटीमीटर. तो आपको दिखाई दे रहा होगा कि क्वेश्चन में इतना ही पूछा था कि किसका वॉल्यूम बड़ा है, क्यूब का कि क्यूबॉइड का. हमने क्यूब का भी निकाल दिया जिसका एज लेंथ देखिए यहां पर 6 सेंटीमीटर था. बेटा साइड को एज लेंथ भी बोलते हैं क्यूब के साइड को, क्योंकि साइड को एज बोलते हैं. जितने सॉलिड फिगर्स होते हैं ना उसके साइड को एज बोला जाता है, एज. तो इस तरीके से दोनों का वॉल्यूम निकालने के बाद हमने कंपेयर कर दिया और हमें पता चल गया कि भाई वॉल्यूम ऑफ क्यूब जो है वो यहां पर काफी बड़ा है. ठीक है, अब हमारे दो क्वेश्चन और बचते हैं. माय डियर स्टूडेंट्स, दिस इज द क्वेश्चन नंबर 6. स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन इज इट. द क्वेश्चन इज सेइंग फाइंड द वॉल्यूम ऑफ द बॉक्स हुज डायमेंशंस. व्हाट इज मीन बाय डायमेंशंस? लेंथ, ब्रेथ एंड हाइट आर कलेक्टिवली नोन एज डायमेंशंस. लेंथ, ब्रेथ और हाइट को ही हम डायमेंशंस बोलते हैं. तो बेटा ये लेंथ, ब्रेथ और हाइट दिया हुआ है आपको. आप लिख सकते हो यहां पर जो लेंथ है वो है 12 सेंटीमीटर का, जो आपको ब्रेथ दिया हुआ है क्वेश्चन में
वो है बेटा 8.25 सेंटीमीटर का, और जो आपको हाइट दिया हुआ है क्वेश्चन में वो है 4.5 सेंटीमीटर का। ओके, तीनों चीज दे दिया है, आपको क्या करना है, यू हैव टू फाइंड द वॉल्यूम ऑफ द बॉक्स। वॉल्यूम ऑफ बॉक्स, आपको पता है वॉल्यूम क्या होता है, लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ मल्टीप्लाई बाय हाइट। लेंथ क्या है 12, ब्रेथ क्या है 8.25 और हाइट क्या है 4.5। हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो चलिए करते हैं मल्टीप्लाई। 8.25 को 12 से मल्टीप्लाई करना है, 2 5 10, 2 2 4 15, 2 8 16 पॉइंट अपनी जगह पे, 0 नीचे, और ये हो जाएगा 1 से 5, 2 और 8 पॉइंट अपनी जगह पे, 0, 5 प्लस 5 10, 0, 1, 6 प्लस 2 8 प्लस 1 9 एंड 9, इट इज 99.00, वी कैन राइट 99। सो ये दोनों को जैसे हम मल्टीप्लाई किए बेटा मेरे को मिला 99, और उसको हमको करना है 4.5 से। तो अब हम करेंगे 99 को 4.5, ये रफ वर्क करेंगे बेटा, मल्टीप्लीकेशन जो करेंगे ना हम लोग वो रफ पे करेंगे बेटा। 99 को हमको 4.5 से मल्टीप्लाई करना है, तो 5 9 45 और 4 4 95 4 9 36 एंड 4 9 36 और 3 39, 5 5 4 4 4 4 5 5 पॉइंट बेटा यहां पर लगेगा कि एक के आगे पॉइंट था, यहां पर हमारा पॉइंट था। ओके, तो 445.5 हमारा आंसर आ रहा, क्या आंसर है बेटा 445.5 क्यूबिक सेंटीमीटर, क्यूबिक सेंटीमीटर बेटा ये हमारा आंसर। मल्टीप्लीकेशन खास ध्यान रखना है। ओके, सो ये देख लीजिए इस तरीके से सिक्स नंबर बनेगा। नाउ ओनली लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर इज रिमेनिंग हियर। सो माय डियर स्टूडेंट्स, दिस इज द लास्ट क्वेश्चन ऑफ आवर एक्सरसाइज एंड ऑफ आवर चैप्टर नंबर 7, एंड नाउ वी आर गोइंग टू फाइंड द लेंथ। वी ऑल नो दैट लेंथ ऑफ रूम इज गिवन एज 4 मीटर। ओके, क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है बेटा कि लेंथ ब्रेथ और हाइट दिया हुआ है किसी रूम का, और उस रूम में कितना एयर है, वॉल्यूम ऑफ एयर फाइंड करना। बेटा रूम का वॉल्यूम ही एयर का वॉल्यूम होगा, क्योंकि जितना रूम में जगह है एयर उतना ही ना रह पाएगा। सो लेंथ हम लिख दिया है बेटा, अब हम लिख देंगे ब्रेथ, ब्रेथ ऑफ रूम, ब्रेथ ऑफ रूम कितना है 3.5 मीटर है। ओके, और हाइट ऑफ रूम, हाइट ऑफ रूम वो भी कितना दिया हुआ है हमें 2.5 मीटर। सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है बेटा कि वॉल्यूम ऑफ एयर जो होगा वो वॉल्यूम ऑफ रूम के बराबर ही होगा ना, जितना रूम का वॉल्यूम उतना ही उसके अंदर एयर रह सकता है। तो वॉल्यूम ऑफ रूम तो कितना हो जाएगा, लेंथ इनटू ब्रेथ इनटू हाइट, मींस 4 × 3.5 × 2.5। ओके, तो अब हम मल्टीप्लाई करेंगे बेटा, हमको 3.5 से 4 को मल्टीप्लाई करना है, तो 4 5 will be 20 एंड 4 3 12 एंड 2 14 पॉइंट अपनी जगह पे, तो ये हो जाएगा बेटा 14। इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 14, और 14 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 2.5 को। ओके, तो बेटा ये हमारा आंसर कुछ आएगा 35। जब हम 14 × 2.5 करेंगे तो ये हो जाएगा 35 क्यूबिक मीटर होगा इस बार, क्योंकि हमारा मीटर में सब कुछ लेंथ ब्रेथ और हाइट दिया हुआ था। तो इस तरीके से बेटा ये सॉल्व होगा, ये क्वेश्चन नंबर 7 पूरा हो गया है। ओके, 7.2 एक्सरसाइज इज कंप्लीटेड नाउ। सो माय डियर स्टूडेंट्स, दिस वीक वी हैड कंप्लीटेड चैप्टर नंबर 7 ऑल्सो, दिस इज द सॉल्यूशन। ओके, सो बाय बाय, दिस इज अ 20 मिनट वीडियो, वी विल मीट इन लाइव सेशंस। थैंक यू फॉर वॉचिंग,
same dialogue from Kaushal sir. Thank you so much, my dear students. We will meet in the next video or in the next live class. Thank you so much.